फुरात की तह से जिन चिंगाड़ने लगे। रियल वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, दरिया फुरात कदीम जमाने से तकरीबन हर तहजीब में बेहद अहमियत का हामिल रहा है। चाहे वो सोमैरीन तहजीब हो या मेसोपोटामिया तहजीब या फिर फिरौनों की तहजीब हो, हर तहजीब में दरिया फुरात दरिया नील के साथ साथ बेहद अहमियत का हामिल रहा है। अलबत्ता मुसलमानों, ईसाइयों और यहूदियों के नजदीक इस दरिया की अहमियत इसके अलावा मजहबी तौर पर बढ़कर है। इसकी वजह यह है कि दरिया फुरात के खुश्क होने के साथ मुसलमानों, यहूदियों और ईसाइयों के अपने अपने मुफादात जुड़े हुए हैं। इन्हें मुफादात की बजाय इनके पैगंबरों की पेशगोइयां कहना ज्यादा दुरुस्त होगा, क्योंकि यहूदियों के मुताबिक दरिया फुरात के खुश्क होने पर उनका असली मसीहा, जिसे हम मुसलमान और ईसाई दजाल या एंटी क्राइस्ट कहते हैं, वो जाहिर होगा। जबकि दूसरी जानिब दरिया फुरात के खुश्क होने पर ईसाइयों के अकीदे के मुताबिक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा नाजिल होंगे और पूरी दुनिया में ईसाइयत का बोलबाला करेंगे। इनके अकीदे के मुताबिक ईसाई उसी दिन का इंतजार कर रहे हैं, जबकि मुसलमानों के अकीदे के मुताबिक दरिया फुरात के खुश्क होने पर यहाँ से सोने का एक पहाड़ निकलेगा, जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशगोई फरमा रखी है। अलबत्ता इन तमाम पेशगोइयों से हटकर दरिया फुरात आजकल बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल हो चुका है, क्योंकि दरिया फुरात के पानियों में से अजीबो गरीब सरगोशियां, आवाजें और कुछ न समझ आने वाली जुबान में बोली जाने वाली बातें सुनाई देने लगी। इससे दरिया फुरात के आसपास बसने वाली आबादी शदीद खौफ व हिरास का शिकार है। मकामी आबादियों का इस बारे में क्या रद्द अमल है और साइंस इन आवाजों के बारे में क्या मौक़िफ़ रखती है, यही हमारी आज की इस वीडियो का मौजू है। तो आइए इस वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। प्यारे साथियों, कुछ अरसा पहले पूरे इंटरनेट पर दरिया फुरात के पानियों में से सुनाई देने वाली आवाजों का चर्चा था और मकामी आबादी इस हवाले से बेहद खौफ व हिरास का शिकार थी। इन अजीबो गरीब और पुरअसरार आवाजों के अलावा यहाँ कुछ और भी अजीबो गरीब देखने में आया। लोगों ने यहाँ पर कुछ चीजें नमूदार होती देखी और फिर वो उनकी आंखों के सामने ही गायब हो गई। ये इंतहाई अजीबो गरीब सरगर्मियां और पैरानॉर्मल एक्टिविटीज पूरी दुनिया से इन सरगर्मियों में दिलचस्पी रखने वाले लोगों को यहाँ पर खींच लाई, बल्कि इसके साथ साथ साइंसदानों और रिसर्चर्स ने भी इधर का रुख कर लिया। इससे पहले दरिया फुरात के खुश्क होने की वजह से पूरी दुनिया इसी तरफ आंखें लगाए बैठी है, क्योंकि यहाँ से सोना निकलने की पेशगोई कदीम तहजीबों से जारी है। कुछ लोगों के मुताबिक दरिया फुरात की तह में मौजूद रेत को छानने के बाद इससे सोना निकाला जाएगा, जबकि कुछ लोगों के मुताबिक मौजूदाती तौर पर यहाँ से सोने का पहाड़ नमूदार हो जाएगा। दूसरी तरफ ऐसे लोगों की भी कमी नहीं है जिनका मानना है कि सोने का पहाड़ एक मानवी लफ्ज है और हो सकता है कि सोने की पहाड़ की बजाय यहाँ पर कोई ऐसा खजाना दरियाफ्त हो जाए जिसकी कीमत सोने से भी बढ़कर हो, या फिर यहाँ पर कोई ऐसा मादनी जखीरा दरियाफ्त हो जाए जो पूरी दुनिया की कफालत करने के लिए काफी हो। मुस्तकबिल में क्या होगा ये तो हम बाद में देखेंगे। अलबत्ता इस वक्त पूरी दुनिया की दिलचस्पी का मौजू दरिया फुरात से आने वाली आवाजें हैं। इस सिलसिले में दरिया फुरात के किनारे रहने वाले एक माहीगीर के मुताबिक उसने अपना जाल जब दरिया में मछलियां पकड़ने के लिए फेंका तो उसके जाल में एक पुरानी सी लालटेन भी लिपट कर आ रही थी। उसके बयान के मुताबिक ये लालटेन बिल्कुल वैसी थी जैसा उसके दादा के पास हुआ करती थी और उनसे दरिया फुरात में गिरकर गुम हो गई थी। उसका कहना था कि जाल में फंसी हुई उस लालटेन को जब मैंने हाथ लगाया तो ये बिल्कुल गर्म थी, हालांकि ये पानी में से निकली थी। यूं लगता था जैसे अभी इसे किसी ने इस्तेमाल किया हो। इससे पहले कि वो जाल खोलकर उस लालटेन को जाल की गिरफ्त से आजाद कराता, उसके बकौल उसकी आंखों के सामने जैसे ही उसने लालटेन को जाल में छोड़कर जाल खोलना शुरू किया तो वो लालटेन एकदम से गायब हो गई। आप इससे अंदाजा कर सकते हैं कि ये किस कदर अजीबो गरीब मंजर है। इसके साथ साथ दूसरे लोगों को भी इस तरह की चीजें नजर आई और सुनाई दी। दरिया फुरात के किनारे एक बस्ती में रहने वाली एक लड़की के मुताबिक उसने एक रात दरिया फुरात से कुछ ऐसी आवाजें सुनी जैसे कोई डूब रहा हो और डूबते डूबते अपनी कमजोर आवाज में मदद के लिए पुकार रहा हो। इस लड़की का कहना था कि मैं अपने भाइयों के साथ दौड़कर दरिया के किनारे पहुंची ताकि किसी भी डूबते हुए शख्स को बचाया जा सके, लेकिन हमने पूरे चांद की रोशनी में देखा कि दरिया बिल्कुल पुरसकून है और वहां पर कोई भी मौजूद नहीं था। अलबत्ता वो आवाजें जिन्हें सुनकर वो और उसके घर वाले बाहर भागे थे, वो अब भी हल्की हल्की आ रही थी, यूं जैसे वो आवाजें दूर होती चली जा रही। इसके साथ साथ यहाँ पर रहने वाली दीगर आबादी के मुताबिक भी
इस तरह की अजीबोगरीब आवाजें दरिया फुरात के अंदर से सुनाई देती हैं। जब ये खबर आम हुई तो उस इलाके में रहने वाले आमिल हजरात, जिन्हें ये गुमान है कि वो जिनों और दीगर मखलूकात के साथ राब्ते में हैं, वो भी हरकत में आ गए। इस सिलसिले में बात करते हुए एक मकामी आमिल का कहना था कि मैंने दरिया फुरात के किनारे बैठकर काफी देर मराकबा किया और मैंने देखा कि ये आवाजें तब ज्यादा एक्टिव होती हैं जब दरिया फुरात के किनारे किसी भी किस्म की इंसानी सरगर्मी हो रही। दरिया फुरात के सुकड़ने से दरिया फुरात की तह में आबाद जिनों की आबादी अब बेचैन हो रही है। दरिया फुरात तेजी से सुकड़ रहा है और इनके और इंसानों के दरमियान फासला बहुत कम रह गया है। यही वजह है कि वो जिन इस तरह की आवाजें निकालते हैं। कभी इनका मकसद इंसानों को यहाँ से दूर करना होता है और कभी इनका मकसद इंसानों से मदद मांगना होता है। नाज़रीन ग्रामी, ये सारे वाकयात जितने हैरत अंगेज और पुरस्रार हैं, इससे कहीं ज्यादा पुरस्रार उस आमिल की बातें भी हैं। दूसरी तरफ एक और आमिल जो ये सारी खबरें सुनकर इलाके में आया था, उसका भी यही कहना था कि दरिया फुरात के नीचे मौजूद कदीम जमाने की गारें और दरारें जिन्नात समेत दीगर कई मखलूकात का अपने अंदर बसेरा रखती हैं और दरिया फुरात चूंकि पिछले 2 अशरों में 40% से ज्यादा खुश्क हो चुका है, तो दरिया फुरात का ये सुकड़ता हुआ हुज्जम इसकी तह में आबाद उन अजीबो गरीब मखलूकात को इंसानी आबादियों के ज्यादा कांटेक्ट में ला रहा है। जब इंसान दरिया फुरात के पानी से फायदा उठाने के लिए इसके नजदीक आते हैं तो इनकी सरगर्मियों का बराह रास्त असर दरिया फुरात की खुश्क होती तह में आबाद इन मखलूकात पर पड़ता है। यही वजह है कि दरिया फुरात की तह में आबाद ये मखलूकात ऐसी ऐसी अजीबो गरीब आवाजें निकालकर इंसानों को यहाँ से दूर रहने और भाग जाने पर मजबूर करती हैं ताकि इनकी आबादियों में कोई खलल न पड़ सके। दोस्तों, ये तमाम की तमाम बातें तो इन दोनों आमिल हजरात की ज़हनी अप्रोच का नतीजा है, लेकिन हमारे लिए ये जानना भी जरूरी है कि इस बारे में साइंसदान और रिसर्चर्स क्या राय रखते हैं। जियोलॉजिकल साइंस रिसर्च से ताल्लुक रखने वाले बहुत से रिसर्चर्स ये खबरें सुनकर उस इलाके में पहुंचे थे ताकि मकामी आबादी के इन दावों की तहकीकात की जा सके और मालूम किया जा सके कि वाकई ऐसी किसी एक्टिविटी का वजूद है या नहीं। इन रिसर्चर्स की तहकीकात के नतीजे में ये तो साबित हो चुका है कि वाकई दरिया फुरात से कुछ अजीबो गरीब आवाजें निकलती हैं जो मकामी अफराद को खौफजदा कर रही हैं। लेकिन जब जदीद टेक्नोलॉजी से तैयार करदा आलात दरिया फुरात की तह में उतारे गए तो इससे इल्म हुआ कि दरिया फुरात की तह में बड़ी बड़ी दरारें और कदीम जमाने की गारें भी हैं जो पानी से भरी हुई हैं। चूंकि दरिया फुरात के पानी का हुज्जम 40% से भी ज्यादा कम हो चुका है, तो आने वाले तूफानों और हवा की दबाव की वजह से ये पानी अब ज्यादा तेजी से उन दरारों में घुसता है और गारों में से होकर दूसरी तरफ से बाहर निकलता है। इन तूफानी हवाओं के चलने और पानी के दबाव की वजह से इन दरारों और गारों के अंदर से ये अजीबो गरीब आवाजें सुनाई देती हैं और वहां नीचे किसी भी किस्म की कोई मखलूकात नहीं है। अब देखना यह है कि इन तमाम बातों में किस कदर सदाकत है और आमिल हजरात सच बोल रहे हैं या रिसर्चर्स हजरात की राय दुरुस्त है। इसके लिए हमें सब्र से इंतजार करना पड़ेगा। आखिर में दुआ है कि अल्लाह ताला हमें दीन इस्लाम को समझने और उस पर मुकम्मल तौर पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुमा आमीन।